بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك فقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا سبحان الله فقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر واتبع سبيل من أناب إليه فقال النبي صلى الله عليه وسلم مثل أهل بيتي كسفينة نوح من ركبها نجا صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم المدين الرؤوف الرحيم انتہائی محبتوں چاہتوں الفتوں کے لائق میزبان محفل قبلہ سید آصف حسین شاہ بخاری دامت برکاتہ القدسیہ اور انتہائی میری محبتوں کے لائق میرے محسن و مربی آل نبی اولاد علی واقف اسرار شریعت و طریقت و حقیقت حضرت قبلہ پیر سید محمد فراز شاہ مشہدی قادری دامت برکاتہ القدسیہ مرکزی ممبر سپریم کونسل جماعت اہل سنت پاکستان پرنسپل حزب الرحمان اسلامک یونیورسٹی آستان عالیہ حضرت پیر سید محمد عبداللہ شاہ مشہدی قادری رحمت اللہ علیہ تعالی معزز علماء ذی وقار و احتشام اور انتہائی احترام کے لائق سامعین و ناظرین مختصر سے وقت کے اندر میں آپ کے درمیان اور جن کو سننے کے لیے آپ تشریف لائے ہیں اور جو آپ دو عبادتیں اس وقت کر رہے ہیں اگر آپ کا ذوق مجھے اجازت دے تو یہ بات میں عرض کرنا چاہوں گا ایک عبادت تو یہ ہے جو آپ اپنے کانوں سے سماعت کر رہے ہیں اور ایک عبادت وہ ہے جو اپنی نگاہوں سے آپ ادا کر رہے ہیں وہ عبادت کیا ہے کیونکہ یہاں آج کے میزبان بھی سید زادے ہیں اور آج کے مہمان بھی سید زادے ہیں اور میان کریم ہیں میں یہاں کھڑا ہوں تو یہ میں کہنے کے لیے حق بجانب ہوں کہ آقا کریم علیہ ذکر تو ہو رہا ہے ایک تو یہ عبادت ہے اور دوسری عبادت یہ ہے کہ آپ میرے آقا کے خاندان کا دیدار سے بار بار وہ لمحات کی تسکین اور شیرینی اور آفرینی اپنے دلوں کے اندر سمو رہے ہیں آئیے قرآن کی طرف چلتے ہیں چونکہ جو تربیت ہے میری جس آستانے سے میرا تعلق ہے اب یقیناً کچھ جاننے کے قریب تر ہو گئے ہوں گے آستانہ علیہ حضرت پیر سید محمد عبداللہ شاہ
مشہد قادری رحمت اللہ علیہ کا اور وہاں کی عظیم درس کا جہاں سے ہمیں تربیت دی جاتی ہے وہاں ایک بات بار بار ہمارے یہ اذہان میں راسخ اور مضبوط کی جاتی ہے اور وہ یہ ہے کہ قصہ گوئی سے ہم نے بہت کچھ گنوا دیا ہے کیوں نہ وہ وقت دوبارہ تازہ کر دیا جائے کہ اب ہماری زبانوں پہ یا قرآن ہے یا مصطفیٰ کا فرمان ہے یا قرآن رہے نقیب محفل یا مصطفیٰ کا فرمان رہے اور اس کی وجہ مجھے سمجھ آئی جب میں طبرانی شریف کی حدیث پاک پڑھ رہا تھا کہ ان خانقاہوں سے بار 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 قرآن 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 کی آواز اور صدا کیوں دی جاتی ہے اور اذہان کے اندر اس بات کو مضبوط کیا جاتا ہے کہ آؤ قرآن کو تھام لو تو علامہ طبرانی نے یہ عقدہ بھی حل فرما دیا اور کیا فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جہاں علی کا فیض جہاں جہاں علی کی اولاد اور جہاں جہاں علی کا آستانہ ارے ظاہر ہے ہم تو آستانہ بھی اور در آستان تو اسی کو سمجھتے ہیں جس کا تعلق حضرت علی کے مولا سے ہے القرآن و علی و علی مع القرآن قرآن علی کے ساتھ رہے گا اور علی قرآن کے ساتھ رہے گا اور آئیے آپ کو دیے چلتے ہیں اس سرزمین پہ جہاں علی کی اولاد نے اس حدیث کو سچا کرنے کے لیے الفاظ نہیں اپنا کردار پیش کر لوگ تو آئے تھے مٹانے کے لیے لوگ تو آئے تھے قرآن کی تلاوت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رکوانے کے لیے اور ختم کرنے کے لیے لیکن آل نبی اولاد علی نے ثابت کر دیا کہ لوگوں کائنات کے تمام قوانین و ضوابط اور والیان ریاست کے کنسٹیٹیوشن ارے غلط ہو سکتے ہیں لیکن ہمارے نانا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا اور کیا ہوا سر کو نیزے پہ چڑھا دیا سر کو تن سے جدا کروا دیا لیکن سر نیزے پہ ہے پھر بھی قرآن سناتے تن تن کے گھرانے کی عظمت تو ذرا دیکھو سر نیزے پہ ہے پھر بھی قرآن یہ الفاظ انا صحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا یہ کیا تفسیر تھی کہ لوگوں اصحاب کہف تو واقعی تعجب خیز بات ہے لیکن نیزے پہ قرآن پڑھنا کیا کوئی اور بات نہیں تیرا عروج بھی کمال ہے نیزے پر سوار ہونا بھی کمال ہے وہاں قرآن پڑھنا بھی کمال ہے تو بات میں اس کر رہا تھا ہمیں یہ بار بار کہا جاتا ہے قرآن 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 تو میں نے وہی قرآن کے الفاظ پڑھے وعباد الرحمن ابھی قاری صاحب بھی تلاوت کر رہے تھے اور میں گزارش کروں گا یہاں پہ اسٹیج کی وساطت سے اور یہی میلاد کا اصل پیغام ہے مسلمانوں خدا را اس کتاب کو ترجمے کے ساتھ پڑھ لو خدا را اس کتاب کو ترجمے کے ساتھ پڑھ لو میلاد کی اصل روح آپ کو نصیب ہو جائے گی اور نقیب محفل صاحب فرما رہے تھے کہ میں
कुछ नहीं कर सकता था कि कारी साहब जाहिर है कुरान कलाम इलाही था, दरमियान में अदब भी इजाजत नहीं देता। अगर आपकी आवाज यह उम्र न कहना पड़ती, अगर आपको मालूम होता कि कारी कुरान जो पढ़ रहे हैं वो क्या कह रहे हैं, बल्कि ये कहते कि जरा सुभान अल्लाह कर दे, कारी साहब को पढ़ लेते। लेकिन हुआ क्या, अगली बरकत तो मिलती है, लेकिन अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया था, इन अरदतुम अन तुकल्लिमू बिल्लाहि तआला फलयक्रअल कुरान औ कमा काल अलैहि सलातो वस्सलाम, फरमाया तुमने जो इरादा रखता हो कि वो रब से बातें कर ले, फरमाया वो कुरान पढ़ लिया करे, वो रब से बातें करेगा। ये पैगाम है मिलाद है जो शाह साहब ने इतना है, बहुत वसी खूबसूरत इंतजाम किया। तो कुरान ने क्या फरमाया, वाइबात रहमान, रहमान के बंदे, वाइबात रहमान, रहमान के बंदे। अब निस्बत ये रहमान के बंदे खुद नहीं दे रहे, बल्कि रब दे रहा है कि मेरे ये बंदे यमशूना अलल अर्दी हौना, जब ये जमीन पे चलते हैं तो इनका चलने का अंदाज भी क्या दिल रुबा होता है। सामीन, किबला बुखारी साहब इस बात के गवाह हैं कि आस्थाना आलिया कादरिया हजरत पीर सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला शाह मशदी कादरी रहमतुल्ला अलैह ताला मशद से ये सफर और इमाम मरी सरकार से होता हुआ ये सफर चलता चलता जब कादर बश की सरजमीन पे आया, और ये 1930 की दिहाई की बात है, और वो फतेह फरीद, वो इबादुर रहमान, उसकी अमली तफसीर जब वहां आके रहजनों में डाकुओं में लुटेरों में आके बैठते हैं और यही कुरान पढ़ते हैं, और चलने का अंदाज ऐसा था कि कभी लोग नाज बरी अदाओं को देखते थे, वो क्या पैगाम था, वो यही पैगाम मोहब्बत था, यही पैगाम मोहब्बत था, यही पैगाम इश्क रसूल था, और यही पैगाम तौहीद इलाही था। और आज लोग हमें तौहीद का दर्स सिखाने की बात करते हैं, अरे सेमिनार की हद तक महदूद हो, अरे हमने तो खुदा के जलवों को आस्ताना अब्दुल्ला पे उतरते देखा है। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह न मिले, अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह न मिले। अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। और उस वादा का पैगाम जो मैं इस कर रहा था कुरान, मैं दावत फिक्र दूंगा, और ये जुमला मैं जरूर कहूंगा, क्योंकि बहुत बड़ा एक जहां पे बड़े बड़े सादात तशरीफ फरमा है कि आइए, ये जो 1930 में सफर हुआ ना शुरू, और अब 2019 तक ये सफर चल रहा है, और आपके सामने आले नबी औलाद अली और हजूर इमाम औलिया के पोते खुद यहां जलवा फरमा है। उदे इकबाल ने दर्द बयान किया था ना, निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी, वो रस्म शब्बीरी कैसे अदा हुई। आपके वालिद गिरामी और मेरे पीरो मुर्शिद और यहां कसीर तादाद में मेरे पीर भाई तशरीफ फरमा, उनको देख रहा हूं, हजूर हजरत सैयद मोहम्मद नवाज शाह मशहदी कादरी रहमतुल्लाह अलैह ताला, जिन्हें दुनिया नाज़े जहां के नाम से याद करते हैं, और ये लकब और ये टाइटल। और मैं यहां ये भी अर्ज करूंगा, सैयद साहब अभी तिलावत कर रहे थे तो एक लम्हा के लिए मैं उस मंजर में चला गया, और मेरा पिछले मकतब था 1997 की बात है, जानशीन हुजूर गजालिए
दवा अदरत किबला पीर सैयद मदर सईद काजमी शाह साहब दा मकबर का तो मुला लिया मरकजी अमीर जमात आले सुन्नत पाकिस्तान आप तशरीफ फरमा थे और हजूर नाज़िर जहां आप उस मुबारक की महफिल में तशरीफ फरमा थे तो किबला काजमी शाह साहब जब खिताब के लिए तशरीफ ले गए तो आपने एक जुमला बोला वो आज भी वो मंजर मेरे सामने है। आपने फरमाया गुलशन अब्दुल्ला की गलियों आज मैं तुम्हें एक राज की बात बताने लगा हूं और वो मैं आपको तोहफा करने लगा हूं। आपने फरमाया मैंने अपनी जिंदगी में बड़े बड़े औलिया को इस मकाम पे नहीं देखा जिस मकाम पर आज मैं नाज़े जहां को देख रहा हूं। ये मेरा जुमला नहीं है, ये हुजूर जानशीन है गजाली जमा दामत बरकात मुदालिया का जुमला है। नाज़े जहां आपने 95 में एक बहुत बड़े इदारे की बुनियाद रखी और रस्म शफीरी का एक अमली नमूना दिया। हिज़्बुर रहमान तंजीम के ज़ेरे इंतजाम हिज़्बुर रहमान इस्लामी अकादमी। और मैं इसलिए जानता हूं कि 95 में जब उसका आगाज हुआ उसकी पहली क्लास का एहसास अल्लाह ने मुझे नसीब फरमाया और आपने एक जुमला दिया हमें जब पहले रोज वहां बिठाया तो फरमाने लगे मैं तुम्हें एक ऐसा इंसान बनाना चाहता हूं। दोस्तों जुमला सुनिएगा इंसान इंसान बन जाइए इंसान बन जाइए इंसान बन जाइए। इंसान क्या बड़ी चीज है अगर मैं उस तरफ जाऊं तो बहुत लंबा मौजू हो जाएगा। मैं इशारा तक ये कह दूंगा कि अगर किसी चीज को बयान करने से पहले अल्लाह ने कसमें उठाई हैं तो वो हजरत इंसान की अजमत को बयान करने से पहले उठाई है। वत्तीन बहादर वलद अमीन और अभी भी बात पूरी ना हुई फिर फरमाया मैं तुम्हें ऐसा इंसान बनाना चाहता हूं कि जो दुनिया के अंदर चले तो दुनिया देख के कहे मोहम्मद अरबी का गुलाम जा रहा है। मुसलमानों भी भाइयों मैं आज वो दर्श और वो जुमला आपको देना चाहता हूं आपको काबिले फख्र बात है कि आले सुन्नत के अंदर बहुत बड़ी दर्शका और तंजीम मदारे से पोजीशन लेने वाला यह इदारा हिज़्बुर रहमान इस्लामिक यूनिवर्सिटी अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 1000 से ज्यादा तलबा वहां पे हॉस्टलाइज। सिर्फ दरसे निजामी नहीं जदीद तकाजों को हवाल करने के लिए वहां पे साइंस मेडिकल परियोजनाएं और बहुत बड़ी आईटी की लैब और गवर्नमेंट कॉलेजेस अब मकामे तासुफ ये करते हैं और अंगुष्ठ पतनदार हैं कि हम गवर्नमेंट कॉलेजेस बड़े बड़े कॉलेज हैं लेकिन प्रैक्टिकल के लिए खानका का इदारा आस्थाना आलिया का इदारा हिज़्बुर रहमान इस्लामी अकादमी सेंटर दावत होगा इस सैयद जादे के साथ चलिए। ये बजाय तो ये लग रहा है कि आपने वालिदे गिरामी और अपने दादा के उस पैगाम को लेकर चल रहे हैं। हकीकत ये है कि ये हीरा वाला जो पैगाम था उसको लेकर और पैगामे हुसैनी को लेकर ऐ उम्मत आप
पूरी वर्ल्ड के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इस खानकाह की यूनिवर्सिटी के फारिग तहसील तलबा हर डिपार्टमेंट में अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं, बड़ी मकबूलियत की घड़ियां हैं। मैं एक बस दुआ करूंगा और आपकी आमीन का तलबगार रहूंगा कि आप किस हद तक आमीन करते हैं, मेरी पूरी मेहनत पूरी हो जाएगी। दुआ मैं करता हूं, आमीन आप कीजिएगा। या इलाही ताब अबद, आस्ताने याद रहे, आसरा है गरीबों का बरकरार रहे। और आखिर में हजूर जैसे जहां की शान में जो उन्होंने गुलशन लगाया यूनिवर्सिटी का, उसका मैं आपको खराज अकीदत जिगर मुरादाबादी के हवाले से, और उसके बाद बात खत्म। जिगर राहे वफा में नक्श ऐसे छोड़ आया, जिगर राहे वफा में नक्श ऐसे छोड़ आया हूं, जिस मंजर से गुजरा हूं वो अब तक याद करती है, और मुझको अहले जमान बहुत याद करेंगे। हर शाख पे उंगली के निशान छोड़ आया हूं, और बरसों बाद एक शख्स मिला तजुर्बा सा, अब नजरों में नहीं पर नाम था बड़ा सा, पलके उठी उठी सी, नजरें झुकी झुकी सी, और लहजा थका थका सा, मेरी जिंदगी में आए लाखों मगर वो हर तरह से औरों से था जुदा सा। वस्सलाम। नजर का कमाल है, दुआ है कि अल्लाह पाक क़िबला की मारूज़ात अपनी बारगाह में शर्फ़े कबूलियत से सरफराज फरमाए। हज़रत मोहतरम स्टेज पर मुक्तदर और जैकिया तुलबा इकराम स्टेज जलवा कर हो चुके हैं। सभी आने वालों को मैं सैयद आसिफ हुसैन शाह साहब सफारी की तरफ से और उनकी पूरी इंतजामिया की तरफ से खुश आमदीद कहता हूँ। मैं बिला तमहीन हमारे आदमी को बोलने इस्लाम मोहब्बत बांटने वाली शख्सियत जिनका तारफ क़िबला मुफ्ती साहब ने बड़े अहसन अंदाज में पेश किया, शाह साहब की बड़ी शफकत जो हर साल हफ्ते मेहरबानी फरमाते हुए पिछले साल की तरह इस साल भी आपने मेहरबानी फरमाई और अपनी कीमती मसरूफियत से वक्त निकाल के हमारी दिलजोई करने के लिए स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं आप लोगों की मोहब्बतों भरी आवाज में आले रसूल सुरशरे पलटन के खूबसूरत फूल क़िबला पीर सैयद मुहम्मद फराज शाह साहब कादरी मशरी का मकान कुर्सिया आसरा आलिया मौजा कादर बख्शी, आपको मैं दावत सुखद देने के लिए दावत दे रहा हूँ। आपने इस्तकबाल करना है, मिलकर कहिए ना।